नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे Xiaomi Pad 6 के लिए एक वायरलेस कीबोर्ड जो मैं अमेज़न से लिया था। पोर्ट्रोनिक्स बबल मल्टीमीडिया वायरलेस कीबोर्ड। उसको आप दो तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, ब्लूटूथ कनेक्शन के साथ भी और वायरलेस यूएसबी के साथ भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसकी वजह से आप ये लैपटॉप के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी मोबाइल या टैबलेट के साथ यूज़ कर सकते हैं। पहले इसको खोल के देखते हैं। ये हो गया इसका कवर और कवर को हम लोग खोल लेते हैं। ये रहा कीबोर्ड को साइड में रख देते हैं। इसके अंदर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या दिया है। डॉक्यूमेंट्स में एक यूज़र मैनुअल है और इसके साथ में और एक है इसका वारंटी कार्ड। चलिए इसको साइड में रख के कीबोर्ड को देखते हैं। ये है पोर्ट्रोनिक्स का बबल प्लस मल्टीमीडिया वायरलेस कीबोर्ड। देखने में तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। यहाँ पे आपको एक ऑन ऑफ बटन भी दिखने को मिल जाएगा। ऑन करते हैं यहाँ पे दो ब्लूटूथ एक साथ 3 डिवाइस कनेक्शन कर सकते हैं, 2 ब्लूटूथ कनेक्शन और एक वायरलेस यूएसबी के थ्रू। वायरलेस यूएसबी पीछे दिया हुआ है, या किसी भी डेस्कटॉप या लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं आप। यहाँ पर 1.5 वोल्ट का AAA बैटरी लगता है, जो मेरे पास घर पे पुराना है वही अभी हम लोग लगा लेंगे। कनेक्शन करने के बाद यहाँ पे स्विच ऑन करते ही यहाँ पे लाइट ब्लिंक हो जाएगा, LED बल्ब ब्लिंक होगा। हम समझ जाइए कि ऑन हो गया। उसके बाद ब्लूटूथ ऑन करने के लिए अब FM 1 नहीं तो 2 प्रेस करिए। लॉन्ग प्रेस करने के बाद ये ऑन हो जाएगा। अभी हम लोग टैबलेट के साथ ब्लूटूथ से कनेक्शन करेंगे। चलिए देखते हैं कैसे कनेक्शन करते हैं। इसको कनेक्शन कर लिए, पहले अपना फ़ोन के ब्लूटूथ को ऑन करिए। ऑन करने के बाद यहाँ पे नीचे आपको ब्लूटूथ ऑन करने के बाद नीचे आपको बबल प्लस का ब्लूटूथ दिखाएगा, वो क्लिक करके उसके साथ पेयर कर लीजिए। पेयर होने के बाद ये अब इजीली यूज़ कर ले सकते हैं। अभी हमारा ब्लूटूथ कनेक्शन हो गया है। अभी इसको हम लोग यूज़ करके देखते हैं ये कैसा रिस्पॉन्स करता है और कैसा है इसका। इसको चेक करने के लिए हम लोग किसी भी नोट या कैनवास में जाके चेक करके देखेंगे। अभी हम लोग नोट्स ऑन कर लिया। अभी हम लोग यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स और नंबर्स और सिंबल्स वगैरह अच्छे से टाइप करके देखेंगे अच्छे से टाइप होता कि नहीं है। इसके सारे की अच्छे से काम करते हैं। तो यह था हमारा पोर्ट्रोनिक्स का बबल मल्टीमीडिया वायरलेस कीबोर्ड। ये कीबोर्ड मेरे टैबलेट के साथ तो बहुत अच्छे से काम कर रहा है। ये लैपटॉप के साथ भी बहुत अच्छे से काम करता है और मोबाइल के साथ भी आप कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। इस कीबोर्ड को आप एक साथ 3 डिवाइस के साथ कनेक्शन कर सकते हैं, 2 ब्लूटूथ और एक वायरलेस यूएसबी के साथ। और इसको डिफरेंट डिवाइस के साथ कनेक्शन करने के लिए, स्विच करने के लिए FN प्लस 1 2 3 का यूज़ कर सकते हैं। ये मैं अमेज़न से लिया था। अगर आपको ये चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका बाइंग लिंक दे दूँगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू।